Hello everyone. So today we are here to discuss a very interesting topic, that is saga of fake invoices. Currently, whenever we are reading the newspaper, we get daily news of ITC fraud, someone got arrested, itna tax recovery hua, itne ka fraud, itna crores ka fraud unearth hua. So many things we read in newspaper. Okay. So what's going on? If you see the list, we can see over here, Hyderabad, Ahmedabad, Delhi, Maharashtra, almost from different states, these fake invoices, car rackets is going on. In fact, if we read the list, we also find the name of Larsen & Toubro and Flipkart jaisi companies isme hai. But actually what happens in case of fake invoices, there is one party which is issuing fake invoice and the other party which is the beneficiary. Okay. So the companies like Larsen & Toubro, these are not on the issuing side, rather these are on the taking benefit side. Now what happened in this case, sometimes the beneficiary might be a genuine beneficiary. Theek hai bhai, a person A was issuing fake invoices, but might be that Larsen & Toubro had entered into a genuine transaction with A. But since A ka most of the transaction was of fake invoices, Larsen & Toubro ka bhi naam usme aa gaya. We don't know exactly what is happening over there, but still, ki एक कंपनी है जो बहुत सारे इनवॉइसेज इशू कर रही है, बट ऐसा नहीं कि अगर वो बहुत सारे इनवॉइसेज इशू कर रही है तो अगर वो 1000 इनवॉइस इशू कर रही है तो ऑल इनवॉइसेज आर फेक इनवॉइसेज. आउट ऑफ दोज 1000 देर कैन बी सम जेन्युइन इनवॉइस ऑल्सो, बट व्हेन देर इज अ रैकेट बर्स्ट तो ऑब्वियसली उसमें जो जेन्युइन लोग है वो लोग भी फंस जाते हैं. तो माइट बी वी अज्यूम कि जी एंड एलएनटी लाइक कंपनी आर ऑन दैट साइड, कि इस कारण से वो लोग फंस गए होंगे. बट बिफोर अंडरस्टैंडिंग दिस, we should know the whole concept of fake invoices, actually how that racket works and why is that government is not in a position to catch them much before. Because if we see that so many cases have unearthed now, but those cases they have been operating since the inception of GST, but wo pata aaj chala. Okay, so to find out everything, let us first discuss कि ये फेक इनवॉइसेस का रैकेट वो लोग वर्क कैसे होता है. यू कैन सी ऑन द स्क्रीन देयर इज अ पर्सन ए हु इज अ रजिस्टर्ड टैक्स पेयर. ओके, ही विल इशू वन इनवॉइस टू बी. नाउ ए इज सप्लाइंग गुड्स टू बी ऑन रिकॉर्ड्स, बट एक्चुअली आई एम टेकिंग दिस एग्जांपल ऑफ अ रैकेट ऑफ फेक इनवॉइसेस. बेसिकली इन दिस रैकेट देयर आर ग्रुप ऑफ कंपनीज व्हिच वर्क टुगेदर लाइक अ वेब. Okay, so A issued an invoice to B for supply of goods without supplying any goods. Just they issued an invoice by putting tax, output tax laga ke. Lekin what will happen in this case? A will not pay tax to the government. What A will do? Wo apna jab GSTR 1 file karega, A will show this invoice in GSTR 1. Take for example, I am taking examples of a 10 lakh ka invoice tha, us pe 1,80,000 18% ka tax. 1,80,000 is the tax. Now A will put this invoice in GSTR 1, so definitely B can see that invoice in his GSTR 2A. Now secondly, what A will do, A will also fill up his 3B but without paying any tax, or we can say a nominal amount of tax, assuming ki tax over here is 1,80,000. But what A will do, A will pay suppose only 100,000 rupees, he will pay and submit GSTR 3B. Now what B will see, that yes, this invoice is being reflected in GSTR 2A. That's fine. Secondly, B will also see that A has filed his GSTR 3B. Don't know ki how much amount he have paid in GSTR 3B, and there is also not any mechanism to find out ki kitna amount GSTR 3B mein pay hua hai. So B can safely assume ki nahi, haan bhai, A ne tax pay ki hai. So B is eligible to take the input tax credit. ठीक है, ये इनवॉइस आ गया बी के पास. नाउ व्हाट बी विल डू, बी विल इशू द सेम काउंटर इनवॉइस टू सी. भाई जो गुड्स उसके पास है उसका इनवॉइस सी को दे दिया. अगेन देयर इज नो सप्लाई ऑफ गुड्स बिकॉज दे बिलोंग टू द सेम रैकेट. ठीक है, सी को मिला. नाउ बी विल पे टैक्स. बी एक्चुअल में टैक्स पे करेगा, लेकिन बी कैसे टैक्स पे करेगा? भाई बी के पास तो ए का दिया हुआ आईटीसी है, बी हैव द आईटीसी. So, उस ITC से B will pay his tax. तो B GSTR 1 में ये invoice भी upload कर देगा और tax भी pay कर देगा with ITC. So, now what C can see is कि C का GSTR 2A में ये invoice आ रहा है. B ने
3B भी फाइल किया, इनफैक्ट बी हैज पेड द फुल टैक्स, बी ने फुल टैक्स पे किया है, सो सी इज एलिजिबल टू क्लेम आईटीसी, तो सी आईटीसी ले लिया. अगेन आई एम रिपीटिंग, दे आर ऑल पार्ट ऑफ द सेम रैकेट. नाउ दे विल सर्च वन बेनिफिशियरी, कि भी अल्टीमेटली इसका एक बेनिफिशियरी खोजना है जो बेनिफिट लेगा और इनको कमीशन पास ऑन करेगा. सो दे फाउंड बी हु इज द बेनिफिशियरी, ही इज लाइक अ नॉर्मल ट्रेडर, भाई वो नॉर्मल ट्रेडर है और उसने क्या किया, ये इनवॉइस ले लिया, सप्लाई ऑफ गुड्स और यू कैन से सप्लाई ऑफ सर्विसेज, फाइन. नाउ व्हाट विल हैपन, यू सी ओवर हियर, भाई ये इनवॉइस आ गया, तो व्हाट डी विल डू, डी विल पे 118 इन कैश, आई एम अज्यूमिंग टैक्सेबल वैल्यू 118 का टैक्स, तो वो चेक पेमेंट कर देगा सी को, बट एक्चुअल में तो सप्लाई ऑफ गुड्स हुआ ही नहीं सप्लाई ऑफ सर्विस, इट्स सिंपली अ फेक ट्रांजेक्शन टू जस्ट टू क्लेम द आईटीसी. सो नाउ व्हाट सी विल डू, सी विल रिटर्न बैक 110 इन कैश, दैट इज आउट ऑफ टेबल ट्रांजेक्शन, आउट ऑफ बुक्स ट्रांजेक्शन, 110 कैश में डी को मिल जाएगा. सो व्हाट यू कैन सी ओवर हियर इज 118 डी ने चेक से दिया, 110 वापस उसको कैश में मिल गया. सो अल्टीमेटली व्हाट यू विल सी, व्हाट इज द एक्सपेंस फॉर डी, फॉर डी द एक्सपेंस विल बी ओनली 8 रुपीज, ठीक है, 8 रुपीज डी ने एक्सपेंड किया और उस 8 रुपीज के बदले में मिला क्या डी को, डी विल गेट 18 रुपीज का आईटीसी. ओके, बाय एक्सपेंडिंग 8 रुपीज डी इज गेटिंग आईटीसी ऑफ 18 रुपीज, तो अल्टीमेटली 10 रुपीज से तो डी गेनर ही है. अपार्ट फ्रॉम दैट, दिस 100 रुपीज का एक्सपेंस विल बी शोन एज अ बोगस एक्सपेंस इन द बुक्स ऑफ डी, सो दैट विल ऑल्सो रिड्यूस इनकम टैक्स लाइबिलिटी ऑफ डी. इनकम टैक्स लाइबिलिटी भी क्या होगा, डी का कम हो जाएगा. सो टू बेनिफिट्स डी इज गेटिंग, वन इज फेक आईटीसी ऑफ ₹18, सेकेंड इनकम टैक्स बेनिफिट ऑफ वी अज्यूम 25%, तो भी 100 का 25%, ₹25 का एक टैक्स बेनिफिट भी मिल रहा है. सो ऑल दीज आर एट एक्सपेंस ऑफ गवर्नमेंट. ओके, सो इन दिस वे डी कैन गेट द क्रेडिट. नाउ व्हाट सी बी ए, ये तीनों का जो रैकेट है इनको क्या मिल रहा है, दे आर गेटिंग अ कमीशन ऑफ ₹8, दैट यू कैन सी ओवर हियर. अपार्ट फ्रॉम दैट, दे आर गेटिंग सम बोगस टर्नओवर दैट कैन हेल्प देम टू टेक सम बैंक लोन्स, तो उनको एक बोगस टर्नओवर मिल रहा है. नाउ यू सी ओवर हियर, इफ वी टॉक फ्रॉम डीज पॉइंट ऑफ व्यू, डी के लिए ये फेक इनवॉइस प्रूफ करना इट वुड बी वेरी डिफिकल्ट, बिकॉज डी हैज टेकन इनवॉइस फ्रॉम सी एंड सी इज 100% टैक्स कंप्लायंट, क्योंकि सी ने पूरा टैक्स पे किया विथ आईटीसी और सी ने जिससे ये इनवॉइस लिया था उसने भी फुल टैक्स पे किया विथ आईटीसी. अल्टीमेटली यहां पे डिफॉल्टर कौन है, ए है, जो कि क्या होता है ये चेन में काफी पीछे होता है. आई हैव टेकन द रैकेट ऑफ थ्री, बट एक्चुअल में इनका जो रैकेट होता है दे आर इन 20s, 30s और समटाइम इवन इन 50s एंड 100s की 100 कंपनियों का एक वेब होता है. ओके, सो नाउ अल्टीमेटली एक्चुअल डिफॉल्टर कौन है, ए, फाइन. सो इट विल बिकम वेरी डिफिकल्ट फॉर द गवर्नमेंट या जीएसटी डिपार्टमेंट टू प्रूफ सी एंड डी गिल्टी अनलेस एंड अंटिल दे कैच ए. ओके, एंड व्हाट हैपेंस एक्चुअली, ये जो ए होता है दिस इज लाइक अ शेल कंपनी, बिकॉज ए में शेयर होल्डर्स, डायरेक्टर्स, ऑल दोज पर्सन आर लो प्रोफाइल पर्सन हु आर नॉट द ब्रेन ऑफ दिस होल रैकेट. मान लीजिए ए में किसी का डायरेक्टर, किसी का ड्राइवर प्यून, उनको डायरेक्टर बना दिया गया, क्योंकि ए तो अल्टीमेटली टैक्स पे कर ही नहीं रहा है, ये लोग तो खाली यहां से आईटीसी जनरेट कर रहे हैं जो पास ऑन होते होते अल्टीमेटली एक बेनिफिशियरी को मिल गया. सो एट द एंड व्हेन गवर्नमेंट इवन कैचेस ए, इट विल बिकम डिफिकल्ट टू रिकवर एनी टैक्स फ्रॉम ए, अनलेस एंड अंटिल कि भाई ए सब क्लूज दे दे या कुछ एविडेंस दे दे कि बी एंड सी आर ऑल्सो इन्वॉल्व, देन इन दैट केस डिपार्टमेंट कैन गो टू बी सी एंड इनफैक्ट ऑन टू डी ऑल्सो, बट दैट बिकम समटाइम्स डिफिकल्ट. सो मेन कल्प्रिट इज ए ओवर हियर. तो इस तरह से ये पूरा रैकेट वर्क करता है, दे फॉर्म अ चेन, ए से बी ट्रांसफर हुआ प्योर इनजेन्युइन, बी से सी ट्रांसफर हुआ थोड़ा जेन्युइन हुआ क्योंकि बी पूरा टैक्स पे कर रहा है, और सी से डी तो इफ यू लुक एट द ट्रांजेक्शन ओनली बिटवीन सी एंड डी, आई से इट इज अ 100% जेन्युइन ट्रांजेक्शन.
ओके, इन दिस केस व्हाट हैपेंस, सपोज सी है वो 1000 इनवॉइसेस रेज कर रहा है, तो उसमें हो सकता है एक दो जेन्युइन उसका बिजनेस का भी इनवॉइस हो, तो ऐसा नहीं कि एवरी टाइम सी से जो भी खरीद रहा है वो फेक इनवॉइस है, कुछ उसमें जेन्युइन ट्रांजेक्शन भी हो सकते हैं, बट एट द एंड एवरीवन गेट्स ट्रैप्ड, दोज हु आर डीलिंग विद सी. सो दिस, इन दिस वे द होल रैकेट ऑफ फेक इनवॉइसेस वर्क. सो इट्स अ चैलेंज टू द गवर्नमेंट टू कैच ए, एंड दैट टू टाइमली, क्योंकि जितना लेट करेंगे उतना आईटीसी पास ऑन होते रहेगा और बाद वालों को गिल्टी प्रूफ करना इट विल बिकम डिफिकल्ट फॉर द गवर्नमेंट. सो दिस इज द होल कॉन्सेप्ट हाउ दे एक्चुअली वर्क, फेक आईटीसी का नेटवर्क वर्क्स. ओके,